हाय फ्रेंड, ये सैमसंग का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। ये देखिए, इससे सैमसंग का टॉप लोड वॉशिंग मशीन है। इसमें सर का कहना है कि ये घूम नहीं रहा है, चल नहीं रहा है। अभी इसे पावर देख के हम चेक करेंगे। तोड़ दे। ये हम स्पिन मोड में चलाए हैं इसे। तो गैस, आपने देखा ये घूम नहीं रहा है, ये हल्का हल्का घूम रहा है, पूरा नहीं घूम पा रहा है, जैसे कि आप देखा है वीडियो में। तो इसमें इशू क्या है वो आज हम जानेंगे और इसे बनाएंगे। ये देखिए, हम इसे मशीन को सुता दिए हैं, लेटा दिए हैं, और इसे का पीछे का जो मोटर गार्ड है उसे खोल रहे हैं टीरिंग से। ये हमने मोटर गार्ड खोल लिया है। अब बेल्ट को खोलेंगे। ये बेल्ट भी हमने खोल लिया है। अब ये मोटर है जिसे हम खोल रहे हैं टीरिंग से। ये मोटर का जैक है, हम इसे खोल रहे हैं हाथ से पुश करके, लेकिन ये नहीं खुला। तो हम इसे पेचकस से माइनस की तरफ से पुश करके हल्का सा रख लें। ये देखिए, खुल गया आराम से। ये हमारा मोटर है। इसका ऊपर का हम पुल्ली खोल रहे हैं। ये देखिए, ये खुल गया पुल्ली। ये देखिए, ये नया मोटर है। ये न्यू मोटर है, सैमसंग का ओरिजिनल मोटर है। अब इसमें हम पुल्ली को वापस से लगाएंगे जो हमने खोला था पुराने मोटर से। ये हम पुल्ली को लगाएंगे। इसे अच्छी तरह से टाइट करना है। अब हम उसे वापस से फिट कर रहे हैं। पहले हम मोटर का जैक लगा लेंगे। ये देखिए, ये जैक है, इसे लगाएंगे। ये आराम से लग गया है। अब हम इसे फिट करेंगे।
देखिए इसमें दिखाया जा रहा है बेल्ट को एक हाथ से दबा के हम टाइट कर रहे हैं। दोनों स्क्रू को हम एक हाथ से बेल्ट को दबा दिए और टाइट कर रहे हैं। ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि बेल्ट हल्का लूज रहना चाहिए, ज़्यादा टाइट नहीं रहना चाहिए। मोटर हमारा फट गया, ये मोटर गार्ड है हमारा, इसे भी लगा देंगे। ये मोटर गार्ड है हमारा। आप सोचते होंगे कि इसमें मोटर हम क्यों चेंज किए हैं। मोटर इसलिए हमने चेंज किया क्योंकि इसमें जो आपने नॉइज़ सुना था स्टार्टिंग में, वो मोटर का ही नॉइज़ था। इसको वो चल नहीं रहा था, मोटर हमारा मतलब ख़राब था, इसलिए नॉइज़ कर रहा था। अभी हम इसे पावर देख के चेक करेंगे। देखिए हमें पावर देख देखिए अभी इसमें कोई भी नॉइज़ नहीं है, अब मोटर अच्छा से घूम रहा है। तो वीडियो अच्छा लगा साथियों तो प्लीज़ सब्सक्राइब एंड लाइक जरूर कर दीजिएगा। इस तरह का नया नया वीडियो और नया नया जानकारी आपको मिलते रहे।